तो जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। आज देख सकते हैं दोस्तों हमारे पास एक आहूजा का SS 500 वाट का एम्पलीफायर आया है और इसमें कोई काम किया हुआ है। तो ये देख सकते हैं, ये इसमें कोई काम किया है और ये देख सकते हैं ये एम्पलीफायर का हालत बहुत ख़राब हो गया है। तो ये इधर का भी दिखा रहे हैं। तो ये देख सकते हैं SS 500 वाट का एम्पलीफायर है और इसमें प्रॉब्लम है कि ये साउंड नहीं दे रहा है और प्लस ये एम्पलीफायर लोड भी नहीं ले रहा है। तो ये देख सकते हैं इसका सारे ये लोड रेजिस्टेंस का वायर छूटा हुआ है और ये देख सकते हैं इधर भी छूटा हुआ है और तार भी जहाँ तहाँ हो गया है और ये एम्पलीफायर अभी रेडी नहीं है और ये वर्किंग में नहीं है और ये हमारा एम्पलीफायर अभी चालू होने कंडीशन में नहीं है। तो इसे बनाएंगे और ये एम्पलीफायर कहीं मैकेनिक से उठ के आया हुआ था और इस जगह पे देख सकते हैं ये हमारा सब लोड रेजिस्टेंस सब टूटा हुआ है, दोनों साइड का टूटा हुआ है। तो इसे दोनों साइड में हम नया लोड रेजिस्टेंस लगाएंगे और इधर भी दिखा देते हैं। तो ये देख सकते हैं कैसे इसमें तार जोड़ करके इसमें काम किया हुआ है। तो हम आपको दिखाते हैं। तो ये देख सकते हैं और ये सारे इसका लोड रेजिस्टेंस में देख सकते हैं कैसे इसमें लगा दिया गया है। तो इसे हम बनाएंगे और इसका कोई भी लोड रेजिस्टेंस इसमें काम नहीं कर रहा है, ये हमारा साउंड बज भी नहीं रहा है। और चलिए हम इसे बनाएंगे और ये देख सकते हैं इसका जहाँ के तहाँ कहाँ छुड़ा दिया गया है और इसका देख सकते हैं ये हमारा डायोड है, ये हमारा 3 गो डायोड लगाया है और ये 3 गो डायोड मतलब ये हमारा 2 डायोड हमारा DC फिल्टर करने का काम कर रहा है और ये हमारा एक 24 वोल्ट या 36 वोल्ट इसमें इनपुट करने के लिए काम कर रहा है। तो चलिए हम बनाते हैं और वीडियो में बने रहिए और ये एम्पलीफायर को लास्ट तक देखिए। ये एम्पलीफायर चालू नहीं था तो इसे हम बनाएंगे और उसके बना कर हम आपको दिखाएंगे। तो वीडियो को वॉच करें तभी कुछ समझ में आएगा। ऐसे आपके पास एम्पलीफायर आएगा तो कैसे रिपेयरिंग करिएगा। तो यहाँ भी देख सकते हैं इधर भी कुछ छोटा एक रेजिस्टेंस लगा दिया गया है। तो ऐसा काम नहीं करना है, एकदम पूरा फ्रेश काम करना है। तो वीडियो में बने रहिए, इसे हम वॉश करेंगे, फिर से तार इसमें कनेक्शन करेंगे और ये फिर से एम्पलीफायर रेडी हो जाएगा चलने के लिए और ये हमारा प्रॉपर लोड लेगा। एम्पलीफायर 500 है तो 500 प्रॉपर लेगा लोड। तो वीडियो में बने रहिए, लास्ट तक देखिए। तो चलिए हम करके आपको दिखाते हैं। ये देख सकते हैं और इसमें ये देख सकते हैं रेजिस्टेंस हम सारे में लगा दिए हैं और इसे मजबूती भी कर दी है। और इसमें मजबूती क्या किए हैं तो ये देख सकते हैं इसमें ग्लू गन मार दिए हैं। तो ये सारे रेजिस्टेंस जो हिल रहा था अब हिल नहीं रहा है और ये देख सकते हैं सारे में और क्या फिनिशिंग से काम हो रहा है। और कभी भी आपके पास अगर एम्पलीफायर है और बार बार ख़राब हो रहा है तो ये देख सकते हैं क्या फिनिशिंग से काम हो रहा है। इसमें भी रेजिस्टेंस लगा करके ये देख सकते हैं ग्लू गन लगा दिए हैं। इससे क्या होगा कि हमारा ये रेजिस्टेंस है अगर हिलेगा तो पटके उठकेगा मेरा एम्पलीफायर, तो ये हमारा हिलने नहीं देगा और ये हमारा छोड़ेगा नहीं। और पहले क्या था कि हमारा सारे रेजिस्टेंस छूट गया था और अभी देख सकते हैं ये पीछे बैक पैनल अभी खोले हुए हैं। तो चलिए अब हम इसे सोल्डिंग करके हम आपको दिखाते हैं और ये हम टाइट करके भी दिखाएंगे। तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इस कारण से हम थोड़ा सा फास्ट करेंगे। तो ये देख सकते हैं इसमें रेजिस्टेंस लगा करके अब इसमें हम कनेक्शन करेंगे। तो वीडियो में बने रहिए। तो अब देख सकते हैं हमारा ये सारे कनेक्शन हो चुका है और ये देख सकते हैं ये ऑरेंज वाला वायर मेरा पॉजिटिव वोल्टेज के लिए है और ये हमारा एक ऑरेंज कलर पतले वायर में हमारा 22 वोल्टेज के लिए ड्राइवर से आया है और ये पीला वायर हमारा एक ट्रांसफार्मर से, ये इसमें डबल पे बाइंडिंग होता है, डबल इसमें फीडबैक बाइंडिंग होता है इसमें। तो वो हमारा एक साइड इधर आ गया है और एक साइड इधर देख सकते हैं ये ब्लू वायर है, ये हमारा फीडबैक के लिए है और ऑरेंज में इधर भी है, ऑरेंज वाला वायर हमारा पॉजिटिव है। और यहाँ पर ये देख सकते हैं, तो यहाँ देख सकते हैं ये हमारा पीला वायर, ये हमारा 22 वोल्टेज के लिए। और ये देख सकते हैं पहले से काफ़ी खूबसूरत इसमें काम हुआ है और सफ़ा से काम हुआ है। और कभी भी आपके पास अगर एम्पलीफायर आता है तो आप बढ़िया से काम करें। और ये सब देख सकते हैं, अब ये हमारा रेजिस्टेंस अब हिलेगा नहीं। और ये देख सकते हैं यहाँ पर भी ख़राब हो गया था रेजिस्टेंस सगरो, यहाँ पर देख सकते हैं इसमें 2 गो लगा है, इसमें 1 गो लगा है और ये सबको बढ़िया से कर दिए, ये सब हिल रहा था। तो हमारा ये अब मशीन हो गया है चालू अब बजने के लिए। से चलिए हम इसे लाइन में चेक कर लेते हैं कि हमारा एम्पलीफायर लाइन में ले रहा है या नहीं ले रहा है और हमारा एम्पलीफायर ऑन हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो वीडियो में बने रहिए और चलिए हम इसे दिखाएंगे और इसका आवाज़ भी सुनाएंगे। तो चलिए हमारा एम्पलीफायर को ऑन कर लेते हैं और देखते हैं कि हमारा एम्पलीफायर ऑन हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये देख सकते हैं हमारा एम्पलीफायर ऑन हो चुका है और कोई भी देख सकते हैं सीरीज लैम्प भी हमारा 0 है और ये देख सकते हैं एम्पलीफायर में इंडिकेशन आ गया है, पावर आ गया है
और चलिए हम इसका वोल्टेज भी टेस्ट कराएंगे और कितना वोल्ट किस जगह पर आना चाहिए। तो ये देख सकते हैं, अभी हम देखते हैं ऑडियो दे करके। तो ये हमारा देख सकते हैं, और ऑडियो चलिए हम दे के दिखाते हैं आपको। तो ये देख सकते हैं, अब ये हमारा एम्पलीफायर में ऑडियो आ चुका है। अब इसे हम चलिए बजा के भी चेक करेंगे कि हमारा एम्पलीफायर बज रहा है या नहीं बज रहा है। तो चलिए ये हम अभी, तो ये देख सकते हैं अभी हमारा ये एम्पलीफायर बज रहा है। लगता है इसका बेस ट्रेबल काम नहीं कर रहा है, तो इसका बेस ट्रेबल भी बजा के चेक कर लेते हैं, उसके बाद हम दिखाएंगे आपको। तो ये देख सकते हैं हमारा एम्पलीफायर ऑन हो चुका है और इसमें आवाज़ भी आ रहा है। तो ये देख सकते हैं अभी भी इसमें किरकिराहट की आवाज़ आ रहा है, तो इसका वॉल्यूम भी चेंज करेंगे। और पहले इसके लाइन चेक कर लेते हैं लाइन में। तो हमारा, तो अब हम इसमें लाइन दे दिए और तो इसमें तो ये देख सकते हैं हमारा एम्पलीफायर हो गया है और ये अब बजने के लिए रेडी हो गया है। और ये हमारा बजने के लिए रेडी हो गया, बस खाली ये इसका वॉल्यूम ख़राब है, तो इसका वॉल्यूम भी चेंज करेंगे। और ये देख सकते हैं आवाज़ ख़राब आ रहा है, तो इसका आगे का फ्रंट पैनल भी खोलना होगा और इसका वॉल्यूम भी चेंज करेंगे। ये देख सकते हैं ये सारे, ये हमारा सारे में ये सब आवाज़ आ रहा है, तो इसका सारा चेंज कर देंगे और उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। तो ये देख सकते हैं हम इसका आगे का फ्रंट पैनल का सब तो ये देख सकते हैं हम इसका सारा माइक वाला खोल दिए हैं और इसमें वॉल्यूम लगाएंगे। और ये देख सकते हैं B10 का लगेगा, ये देख सकते हैं इसमें A10 का लगा हुआ निकला था, तो A10 का ही लगाएंगे। और इसमें भी ये देख सकते हैं सारे खोल दिए और इसका भी खोलना होगा। ये भी आगे का ये बेस ट्रेबल बोर्ड है, तो इसे भी खोल करके और यहाँ भी इसे भी सफ़ा कर लेंगे, क्योंकि धूल बहुत ज़्यादा बैठ गया है इस पर। तो ब्रश मार के इसे सफ़ा कर करके, तो चलिए इसे हम लगा करके दिखाएंगे सब में। तो वीडियो में बने रहिए और इसे बनाएंगे और लगा करके बजा के भी दिखाएंगे कि हमारा सही है कि नहीं। तो ये देख सकते हैं हम इसमें सारे लगा दिए, ये सारे वॉल्यूम हम लगा दिए हैं। ये देख सकते हैं सारे सब में लगा दिए हैं और ये अब हम इसमें कस रहे हैं। तो ये देख सकते हैं, और ये हमारा अब रेडी हो गया है। और चलिए इसे हम बजा के भी दिखाएंगे। तो इसे कस लेते हैं फटाक सा, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो ये देख सकते हैं अब हमारा एम्पलीफायर ये चलने के लिए रेडी हो गया है। तो चलिए हम इसे लोड टेस्टिंग भी करेंगे। तो चलिए इसका साउंड सुना देते हैं पहले। तो चलिए ये देख सकते हैं इसमें सारे कस लिए हैं और ये देख सकते हैं अंदर का पार्ट्स, ये आहूजा का ओरिजिनल है। अब लग रहा है कि ये मशीन अब चलने के लिए हो गया है। तो चलिए हम आपको आवाज़ सुनाते हैं। तो ये देख सकते हैं अब आवाज़ भी एकदम बहुत क्लीन हो गया है। अब इसका आवाज़ भी क्लीन हो गया है और ये पहले से बेहतरीन चल रहा है और ये हमारा वर्क कर रहा है। तो चलिए इसे फिटिंग कर लेते हैं। तो आगे का पैनल तो फिटिंग कर लिए, अब ऊपर वाला फिटिंग करके हम दिखाते हैं, इसमें नोब लगा के दिखा देंगे। और ये हमारा हो गया है। और हमारे चैनल को अभी लाइक नहीं किए, लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए धन्यवाद, इसे हम कस करके कस्टमर को दे देंगे। तो चलिए धन्यवाद।